बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आजकल जो वबा फैली हुई है, इसकी वजह से जो लोगों को एकदम खांसी और गला खुश्क और गले में दर्द शुरू हो जाता है, इसको इधर ही ठीक करने के लिए एक नुस्खा बहुत शानदार है। एकोनाइट 1000, बेलाडोना 1000, आर्सेनिक एल्बम 1000, तीनों दवाइयाँ मिला के आधे आधे घंटे से 2-3 खुराकें देने से यहीं पे पेशेंट अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाता है। बात आगे बढ़ती ही नहीं। शानदार नुस्खा है, इस्तेमाल करें और दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।